लोचे लफड़े तो चलते ही रहते हैं यार अपनी लाइफ में। माथे पे टेंशन इस कदर की हावी हो रखी है कि याद ही नहीं रहता कितने बड़े बड़े काम कर रखे हैं। अब देखो ना, ये फोटो नहीं लगा होता तो कोई बहन का लोड़ा नहीं मानता कि चांद पे प्रॉपर्टी डीलिंग चल रही है अपनी। कानूनी तरीके अपनाते हैं मादरचोद।